आदमी जिंदा रहता, आदमी के अंदर जान रहती है और भालू उसके पेट में से खाता है। तैयारी होती है और यहाँ पे देखो कितनी तेज हवा है, देखो। दुसाला ओढ़े खड़ी थी। भाई कैंपिंग की लोकेशन मिल गई, आगे लगा दियो। आने दे हम सफर को आने दे। ये देखो व्यू के साथ, और ये यहाँ पे अपनी हम सफर होगी सेट। हेलो गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू द चैनल वंस अगेन। एक और नए व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज का व्लॉग हमारा होने वाला है कैंपिंग का। हम कल पहुंच गए थे यहाँ पर। अभी हम सेटअप कर रहे हैं अपना टेंट और उसके साथ साथ अपना बारबेक्यू, और साथ में हम लगाएंगे बॉनफायर। तो पहले एक बार टेंट को सेटअप कर देते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं इस व्लॉग को। कैंपिंग देखने को मिलेगी आज के व्लॉग में, मजा आएगा। इस व्लॉग को एंड तक देखना। अगर आपने हमारे पहले वाले व्लॉग्स नहीं देखे, डे 1 डे 2 के, तो पहले वो भी देख लो। उससे पहले ये वाला व्लॉग पूरा देख लेना, उसके बाद वो वाला देख लेना। चलो फिर अभी स्टार्ट करते हैं इस व्लॉग को। स्टे ट्यून। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हो रहा है कैंपिंग के लिए टेंट सेट हो रहा है बिल्कुल अच्छे से। भाई एक नंबर लोकेशन है, सनसेट आ रहा है पीछे से और यहाँ हो रही है कैंपिंग, और इधर चल रहा है अपना बारबेक्यू स्टार्ट हो रहा है। पीछे टेबल पे सारा चीज तैयार है। गजब नजारे हैं, गजब। बस भालू ना है रात को, है ना? भालू आएगा तो गाँव में भाग लेंगे। हमारे फोन में नेटवर्क भी नहीं है। बात और बता देता हूँ, इन्होंने किसी ने नहीं बताई होगी तुम्हें। भाई टीम वर्क चल रहा है, प्रॉपर टीम वर्क। हर कोई कुछ ना कुछ कर रहा है। भाई पूरा सेटअप कर रहे हैं टेंट को मैं और ऋषभ। 45 डिग्री पे लगानी है ये वाली क्लिप। इसको आगे लेना पहले। ये देख, एक मिनट रुक जा। इसे पहले यहाँ से निकाल के ये लो, जब ही जाके रुकेगा ये। यहाँ तो पत्थर लग रहे हैं ऋषभ नीचे, और वहाँ पे ऋषभ तिवारी लगे हुए हैं कैंप लगाने में। ये वाला व्यू देखो आप, और साइड में रिवर है। वहाँ पे इसलिए नहीं लगाया क्योंकि गाड़ी नहीं जा सकती थी। ये हमें बेस्ट लोकेशन लग रही है। हाँ रेती है, रेती में से निकलने की दिक्कत रहती है। एक काम करेंगे ना, ये क्लिप लगा दो, उसके ऊपर पत्थर रख देंगे। भाई अपना बारबेक्यू सेट हो गया है। यहाँ अपने वकील साहब लगे हुए, और इस पे लगा देंगे चिली पनीर। वहाँ एक तो कैमरा लगा दिया और वहाँ पे गोप्रो लगा दिया टाइम लैप्स लेने के लिए। भाई लोकेशन कैसी लगी वैसे? एक नंबर, जबरदस्त। ये देख लो भाई व्यू एक नंबर है। पर यहाँ एक रिस्क फैक्टर है, भालू आते हैं यहाँ पे, भालू आते हैं यहाँ पे। ये लोकल जो लोग है ना, मैंने देखे है डिस्कवरी पे ना, आदमी जिंदा रहता, आदमी के अंदर जान रहती है और भालू उसके पेट में से खाता है। मर जाता है, भालू खाता नहीं। सबसे खतरनाक मौत मारता है। अगर किसी के पास भालू आ जाए तो सांस रोक कर लेट जाओ। हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है, तुमसे ना हो पाएगा। ये देखो जी, अपनी आग जल चुकी है। एक मिनट में बढ़िया सा व्यू दिखाते हैं आपको, जल्दी से आपको बढ़िया सा व्यू दिखाते हैं। बारबेक्यू की मस्त तैयारी होती है और यहाँ पे देखो कितनी तेज हवा है, देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। ओ शिट शिट शिट, ये देखो कितनी तेज हवा है। व्यू देखो यहाँ का व्यू। इसको रख देते हैं अंदर। थोड़ी सी गिर गई, हल्की सी। देखो यहाँ पे मनोज भैया कितनी मेहनत करते हुए, कम से कम 45 मिनट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ये नहीं हो पाया। इतनी मेहनत लगती है इस चीज में। इसमें कपूर भी लगा दिया, लकड़ी भी लगा दी, लेकिन अब थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो रही है। ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, बन ही जाएगा कुछ टाइम में। और यहाँ पे अपनी मैगी तैयार होते हुई अब हमारा कैंप बिल्कुल तैयार हो चुका है, और हमारा जो टेंट है कंप्लीट, बिल्कुल कंप्लीट तैयार है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा व्यू आ रहा है इसमें अंदर जाके मैं आपको दिखाऊंगा क्या है क्या नहीं है। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अभी लाइट्स भी जलेंगी इसमें, जो पावर बैंक की लाइट है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बैटरी वगैरह की कोई जरूरत नहीं है। तो मैं आपको दिखाता हूँ अंदर का व्यू कि किस तरीके का है क्या है। ये है अपना टेंट। इसमें कम से कम 3-4 जने तो आराम से आ जाएंगे मेरे ख्याल से। और मैं अंदर जाके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए। और आप देखो बाहर जो है कितनी तेज हवा चल रही है, और यहाँ अंदर कुछ भी पता नहीं चल रहा, कोई भी हवा नहीं, कैसी भी किसी भी तरह की। मजा आया। यहाँ पे हमारा खाना भी तैयार होने, मैगी देखो कितनी अच्छी लग रही है। मनोज भाई लगे हुए हैं बारबेक्यू सेट करने में, क्योंकि इसको जलने में काफी टाइम लगता है। सब टेंट सेटअप डन है? और बिल्कुल डन है। लाइट्स निकालते हैं। लाइट पकड़। ये
ये हमारे देश को हुआ क्या, कहीं राके तो कहीं धुआं। ये वाले बल्ब यूएसबी बल्ब है, तो ये अंदर यहाँ पे बिल्कुल लाइट ही लाइट हो जाएगी बिल्कुल। भाई रात का इंतजाम हो चुका है, अब आजा बाहर, आजा बाहर भी लगानी है 2-3। कपूर है ना अपने पास? हाँ कपूर है अपने पास। बॉन फायर लगाना ना 2 रीजन से जरूरी है, एक तो सर्दी की वजह से, दूसरा भालू की वजह से। अगर आपके आसपास आग होगी ना तो कोई भी जानवर आपके आसपास नहीं आएगा, तो इसलिए भी लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। दुसाला ओढ़े खड़ी थी। तो भाई अभी हम जा रहे हैं रिवर साइड, जो हमारे बर्तन है ना उन्हें धोने के लिए। है कुछ? चलो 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 बॉयज, हाउस द जोश। तो भाई अपना खाना वाना तो हो गया है, सोने का टाइम है, पर लोग अब हम जा रहे हैं सोने के लिए। नींद आ रही है बहुत ज्यादा। पकड़िए, पकड़ कैमरा, मैं भी आ रहा हूँ। एक नंबर, एक नंबर। तो हमारे वाले टेंट में आ जाएगा मनोज, दीपक और हिमांशु सो जाएंगे गाड़ी में, क्योंकि एक टेंट में 3 ही आएंगे इसमें। आ जाइए, ठीक है? अभी आ रहे हो? थोड़ी देर में आ जाएगा, कोई ना, बाहर बैठे हैं दोनों। एक ही चैन लगा दो बस, वीडियो का एंड तो कर देते हैं। सो गाइज अब हो गया सोने का टाइम, हम भी सोते हैं, आप भी सो जाओ। कल आना नेक्स्ट व्लॉग में, ठीक है? कल मिलते हैं आपसे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। चलो फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। लिव योर लाइफ, मेक योर ड्रीम।